ओके, लेट्स कंटिन्यू। तो टूल की पोजीशन अभी यहाँ पे है। तो अब हम टूल को यहाँ से यहाँ पे ले आएंगे, बिल्कुल ओरिजिन पे, और बिल्कुल स्लोली लाएंगे क्योंकि अब रैपिडली नहीं आ सकते। अब टूल पे टच करना है, हो सकता है इसके ऊपर कोई बर या चिप हो, तो जिसकी वजह से या तो टूल टूट जाएगा अगर हम फटाफट आए, या तो वर्क पीस हिल जाएगा। तो इसीलिए अब जो हम नेक्स्ट लेंगे दैट इज G01 लीनियर इंटरपोलेशन। ठीक है, हमारा और लोकेशन क्या है, एड्रेस क्या है जहाँ पे हमने पहुँचना है, यहाँ पे, दैट इज X0 एंड Z0। जब भी G01 कोड लेना है तो हम फीड रेट लेंगे। ठीक है, फीड रेट हमने बोला था 200 पे लेना, 200 मिलीमीटर पर मिनट। उसके लिए हम ऑलरेडी कोड यूज़ कर चुके हैं। ठीक है, तो इसका मतलब अब टूल की मोशन यहाँ से जो यहाँ पे हुई वो बड़ी स्लोली होगी एट अ रेट ऑफ 200 मिलीमीटर्स पर मिनट के हिसाब से। तो टूल अब यहाँ पे टच हो चुका है, स्पिंडल ऑलरेडी चल रहा है। अब हम टूल को यहाँ से सीधे ऊपर लेंगे इस पॉइंट तक, ताकि एक फ्री फेसिंग हो जाए, जो भी बल्स या चिप्स हैं वो सारे रिमूव हो जाएं। Next point would be N07, G01 लीनियर इंटरपोलेशन ही है। ठीक है ना, और अब इस पॉइंट का जो है एड्रेस वो क्या होगा, X22। डायमीटर क्या है यहाँ पे, 22 डायमीटर है, X रिप्रेजेंट्स डायमीटर, और Z क्या है, Z पॉजिटिव डायरेक्शन में तो मूवमेंट हुई नहीं है, नेगेटिव में भी हुई नहीं है, तो Z इज 0। ठीक है ना, एंड ऑफ ब्लॉक। ठीक है, ओके नेक्स्ट, अब यहाँ पे पहुँच गए हम। अब हम चाहते हैं यहीं से सीधे एक फ्री टर्न भी हो जाए। ठीक है ना, अप टू डिस्टेंस ऑफ 30, तो सेम G01। ठीक है, अब आपकी जो मूवमेंट है वो एक्स डायरेक्शन में तो है नहीं, सिर्फ जेड डायरेक्शन में ही है। ठीक है कि नहीं, तो हम चाहें तो सिर्फ z की वैल्यू ही ले सकते हैं, x की वैल्यू जो थी वही की वही यहाँ पे कंसिडर होगी। तो x22 पे ही है, z की वैल्यू क्या आ गई, z इस पॉइंट पे क्या था 0, हम नेगेटिव z डायरेक्शन में चलने हैं, z इस डायरेक्शन में पॉजिटिव है, यहाँ पे 0 और यहाँ पे नेगेटिव, और नेगेटिव कितना चले 30 मिलीमीटर, तो माइनस आ जाएगा 30, नेगेटिव डायरेक्शन में 30, एंड देन एंड ऑफ ब्लॉक। ठीक है, अब आप ध्यान देंगे कि जब G01 लिया हमने तब फीड रेट लिया, यहाँ पे भी G01 लिया, फीड रेट नहीं लिया। तो एक बार जब G01 यूज़ करते हैं और जो फीड आपने लिया होगा वही आगे कंटिन्यू होता है। अगर आप चाहते हैं कि फीड रेट यहाँ पे चेंज हो जाए तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, F मैंने ले लिया 250। ठीक है, तो इस प्रोग्राम में, इस ब्लॉक में, प्लस इसके बाद जितना भी जो भी आगे ब्लॉक्स आएंगे उस पर फीड की वैल्यू 250 ही कंसिडर होगी, अनलेस एंड अनटिल आप चेंज ना करें। तो हम यही रहने देते हैं, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया है कि भाई आप फीड जो है वो 200 लो, तो हमने 200 ली हुई है एक ही बार। अब क्या करें, अब टूल को थोड़ा ऊपर उठा लेते हैं। ठीक है, तो ऑफ कोर्स यहाँ पे x की वैल्यू, यहाँ पे डायमीटर 22 था, तो यहाँ पे x की वैल्यू ज़्यादा ही होगी, 22 से ऊपर ही होगी। तो अब हम जो लेना है N09, और अब फ्री स्पेस में ही जा रहे हैं तो हम रैपिडली जा सकते हैं, सिर्फ x डायरेक्शन में ही मूवमेंट हो रही है। ठीक है, तो x की वैल्यू हमने ले ली 30। ठीक है,
तो x यहाँ तक 22 था डायमीटर, तो ऑफ कोर्स 30 यहाँ पे 30 25 ले सकते हो, 22 से ज़्यादा कुछ भी ले सकते हैं आप। तो टूल हमारा यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट इज, अब टूल यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब हमें इसे टर्न भी करना है, तो हम टूल वापस यहाँ पे ले आएंगे, ठीक है। थोड़ा z डिस्टेंस से भी थोड़ा आगे, x की वैल्यू वही रही, अब सिर्फ हम z डायरेक्शन में चले हैं, है ना। यहाँ पे जो मूवमेंट है दैट इज x डायरेक्शन की मूवमेंट, इस साइड जो भी मोशन है, जो भी मूवमेंट है दैट इज z डायरेक्शन की मूवमेंट। रैपिडली चलेंगे G00 Z5, ठीक है। डिस्टेंसेस हम हमेशा ओरिजिन से लिए जाते हैं, तो इस पॉइंट से हम कितना आगे की तरफ गए हैं, सिर्फ 5, ठीक है। तो z की डायरेक्शन 5 आ गई। x क्या था 30, तो x की वैल्यू वो 30 ऑलरेडी वही का वही रहा। अगर यहाँ पे x 30 ले भी लेते तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ऑलरेडी लिया हुआ है तो हम नहीं लेंगे, प्रोग्राम ऐसे ही कमरसम हो जाएगा, बड़ा लंबा सा दिखेगा। अब टर्न करना है, तो अगर टूल यहाँ पे आ जाएगा तो एक्सिस 22। अब चाहते हैं हम कि 22 से 20 आ जाए, ठीक है। तो x की वैल्यू जो हम नेक्स्ट ले लेंगे वो ले लेंगे हम 20। तो x 20 मीन्स टूल ऑफ कोर्स जहाँ पे उसका 20 डायमीटर आता होगा वहाँ पे वो आ जाएगा। तो रैपिडली लेंगे अभी, तो टूल बाहर ही है, तो G00 X 20, ठीक है। तो z डायरेक्शन में कोई मूवमेंट नहीं, सिर्फ x में ही हुई है, तो x पहले आपका यहाँ पे था, तो क्योंकि यहाँ पे जो अगर आप x के लिए देखो, अगर यहाँ पे पूरा डायमीटर हो, इतना बड़ा शाफ्ट हो, तो उसका डायमीटर 30 होगा। यहाँ पे आ गया तो ऑफ कोर्स दैट इज 20। अब हम इसे टर्न करेंगे। अब हमें चलना है z डायरेक्शन में। कितना चलना है, सिर्फ 15 mm, ठीक है। तो फिर लीनियर इंटरपोलेशन z -15, नेगेटिव डायरेक्शन में चलेंगे ना, तो डिस्टेंस कैलकुलेशन जो है वो यहाँ से कैलकुलेट होगा -15। ऐसे नहीं कि यहाँ से कैलकुलेट करें, ठीक है। डिस्टेंसेस सारे के सारे x एंड y एक्सिस, जो ओरिजिन एक्सिस हैं वहाँ से कैलकुलेट किए जाएंगे, ठीक है ना, जो आपका रेफरेंस x एंड z प्लेन्स हैं। तो हमारा टूल अब यहाँ से यहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा टूल यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। वर्कपीस हमारा स्पिंडल पे रिवॉल्व कर रहा है, तो यहाँ पे भी कट लग जाएगा, नीचे भी कट लग जाएगा, और अब जो हमारा फाइनल डाया अचीव हुआ वो दैट इज x आ गया हमारे पास 20, ठीक है। ओके।